अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपको अपने परिंदों के बारे में कुछ मालूमात देता हूँ। इस पेड़ को कहते हैं अल्बिनो passnata। यह आपको मार्केट में तकरीबन 20 से 25,000 रुपये के दरमियान मिल जाएगा। ये साल में 2 से 3 विजिट करते हैं। ये देखें, अब इनका सीज़न आने वाला है तो ये 2 से 3 विजिट करते हैं। इनके बच्चे 10,000 रुपये का एक बच्चा बिक जाता है तकरीबन। और ये हैं पहाड़ी। इसका पेयर मार्केट में तकरीबन 60,000, 65,000, 70,000 की कीमत है इसकी। इसका एक बच्चा 12,000, 14,000 रुपये का मार्केट में सेल हो जाता है। इनके बच्चे 6 माह में बड़े हो जाते हैं, तैयार हो जाते हैं अल्बिनो के। इसके अगर आप 10-20 पेयर डाल देंगे तो बहुत अच्छी आमदनी हो जाएगी आपकी। आज मुझे आपको अल्बिनो के बारे में बताना था। अब आपसे तीसरी नई वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।